দশে আপানি ডুবি তোরা পাহু বাজিয়া গোইনু তোরা পাহু না বাজিয়া গোইনু সত সঙ্গ চারি কইনু হসতে বিলাস সতসঙ্গ চারি কইনু হসতে বিলাস তে কারণে লাগিল যে কর্ম বন্ধ পাস তে কারণে লাগিল যে কর্ম বন্ধ পাস গৌরা পাহু বাজিয়া গোইনু গৌরা পাহু বাজিয়া গোইনু বিষয় বিষম বিষ সতত কইনু বিষয় বিষম বিষ সতত কইনু গৌরা কীর্তন রসে মগন না হইনু গৌরা কীর্তন রসে মগন না হইনু গৌরা পাহু না বাজিয়া গোইনু গৌরা পাহু না বাজিয়া গোইনু কেনবা আছায়ে প্রাণা কিছুকা পাইয়া কেনবা আছায়ে প্রাণা কিছুকা পাইয়া নরতা মদাস কেন না গেল মরিয়া নরতা মদাস কেন না গেল মরিয়া গৌরা পাহু না বাজিয়া গোইনু গৌরা পাহু না বাজিয়া গোইনু প্রেমার তান ধন ফেলায়া হরাইনু প্রেমার তান ধন ফেলায়া হরাইনু গৌরা পাহু না বাজিয়া গোইনু গৌরা পাহু না বাজিয়া গোইনু I did not worship Lord Gauranga Mahaprabhu, and thus I became full of suffering. I refused to accept the treasure of pure love of Krishna, and thus I became lost. I rejected the treasure of love of Krishna and deliberately struggled to become poor. I dived into a host of sinful deeds. I rejected the association of the saintly devotees and instead tried to enjoy among the impious non-devotees. In this way, I became caught in the noose of karma. I continually drank the virulent poison of sense gratification. I refused to swim in the nectar of Lord Chaitanya's Sankirtana movement. Why do I stay alive? What happiness do I have? Why did Narottama Dasa not die long ago? জয় গোপী জন বাউ বাবা জয় গিরি বরাধানী
जय ग्रीव राधारे Yashodanandana Jaya Vrajajana Ranjana Jaya Yamuna Tiravanachari Jaya Kunja Bihari Bihari Jaya Yashoda Nandana Jaya Vraja Janaranjana Jaya Vraja Janaranjana Krishna Krishna Hare Hare
Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Пада Парамахамса Приврадика Ачарья Штутара Шата Шиджимата Бхая Чарнара Винда Бхакти Виданта Свами Махараджа Шрила Прабхупад Ки Джай. Искон Фаундер Ачарья Шрила Прабхупад Ки Джай. Джай Вишну Пада Парамахамса Приврадика Ачарья Штутара Шата Шиджимат Бхакти Сиддханта Сарасвати Такур Махараджа Шрила Прабхупад Ки Джай. Джай Вишну Пада Шрила Гаура Кишора Даса Бабаджи Махараджа Ки Джай. Джай Вишну Пада Шрила Сачидананда Бхакти Винода Такур Ки Джай. Jai Vishnu Pad Vaishnava Sarva Bhauma Shiva Jagannatha Dasa Babaji Maharaja Ki Jai Jai Shri Rupa Sanatana Bhattar Guna Shri Jiva Gopala Bhatta Dasar Guna Shad Goswami Prabhu Ki Jai Nama Acharya Shila Haridas Thakur Ki Jai Prem Sikaho Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasati Gaura Bhakta Vrinda Ki Jai Shri Shraddha Krishna Gopa Gopinath Radha Kunda Shyama Kunda Giri Gaur Dhana Ki Jai Shimapur Dhama Ki Jai Shri Vrindavan Dhama Ki Jai Gangamaya Ki Jai Jamunamaya Ki Jai Bhakti Devi Ki Jai Vasudevi Ki Jai Ananta Koti Vaishnava Vrinda Ki Jai Shri Harinam Sankirtan Yagi Ki Jai Samaveta Bhakta Vrinda Ki Jai Nitai Gaura Primanande Hari Hari Bho Jai Samaveta Bhakta Vrinda Ki Jai Jai Shri Shri Guru Shri Gauranga Narayanam namaskritya Narum chaiva narottamam Devim sarasvatim vyasam Tato jayam mudire Mukham karoti vachalam Pangum langayate girim Yat kripatam aham bande Shigurum dinatarine Paramananda madhavam Shri Chaitanya Mishwaram Hariom Tatsat Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya Srimad Bhagavatam, 3rd Canto, 20th Chapter, Text Number 45 Jai Shri Shri Guru Nityananda Sakinnaran kim purushan Forty-seven.
Dehena vai bhagavata. Dehena vai bhagavata. Shayano bahujintaya. Shayano bahujintaya. Sargena pachite krodha. Sargena pachite krodha. Utsasarjaha tadvapu. Utsasarjaha tadvapu. Dehena vai bhagavata. Dehena vai bhagavata. Shayano bahujintaya. Sargena pachite krodha. Sargena pachite krodha. Utsasarjaha tadvapuh. Utsasarjaha tadvapuh. Dehena vai bhagavata. Dehena vai bhagavata. Shayanu bahuchintaya. Sargena pachite krodha. Sargena pachite krodha. Utsasarjaha tadvapuh. Hena vai bhagavata ayano bahu chintaya arjana pache krodha sasarjaha tadvapu sasarjaha hena vai bhagavata ayano bahu chintaya sayano bahu chintaya sarjana pache krodha sarjana pache krodha sasarjaha tadvapu The translation anuvad Dehena sharir se vai nisandeh bhagavata pura pelkar shayana shayan karte hue बहु अधिक चिंता से सर्गे सृष्टि अनुपचिते बढ़ती न देख कर क्रोधात क्रोधवश उत्ससर्ज त्याग दिया हाँ निसंदेह तत् वह वपु शरीर अनुवाद एक बार ब्रह्मा जी अपने शरीर को पूरी तरह फैलाकर लेते थे वे अत्यधिक चिंतित थे कि उनकी सृष्टि का कार्य आगे नहीं बढ़ रहा है अतः उन्होंने रोष में आकर उस शरीर को भी त्याग दिया नेक्स्ट ये हि अंतमुत केशाः अहयस्तेन गजगिरे सर्पा प्रसर्पत क्रूरा नागा भोगुरु कंधरा हे विदुर उस शरीर से जो बाल गिरे हुए सर्पों में परिणत हो गए उनके सात पैर सिकोड़कर चलने से उस शरीर से क्रूर सर्प तथा गान उत्पन्न हुए जिनके फन फैले हुए होते हैं नेक्स्ट स आत्मनम मन्यमाना कृत कृत्यम इवात्मभू तदा मनुन ससर्जन्ते
manasa loka bhavanaha. Ek din svayam janma. Pratham jivatma. Brahmane. Anubhav kiya. कि उन्होंने अपने जीवन का अदृश्य प्राप्त कर लिया है उस समय उन्होंने अपने मान से मानों को उत्पन्न किया जो ब्राह्मण के कल्याण कार्यों की वृद्धि करने वाले हैं नेक्स्ट तेभ्यासृजत्स्वीयम् पुरं पुरुषमात्मवान् तन्दृष्ट्वा ये पुरा सृष्टा प्रशांसु प्रजापतिम् आत्मवान स्रष्टा ने उन्हें अपना मानवी रूप से रूप दे दे दिया मनों को देखकर उनसे पूर्व उत्पन्न देवता गंधर्व आदि ब्राह्मण के स्वामी ब्रह्मा की स्तुति करने लगे नेक्स्ट अहो एता जगत स्रष्टा सुकृतं बतते कृतं प्रतिष्ठिता क्रिया यस्मिन् सकम अन्नमदामहे उन्होंने स्तुति की ही ब्रह्मांड के स्रष्टा हम प्रसन्न है आपने जो भी सृष्टि की है वह सुंदर है क्योंकि इस मानवी रूप में अनुष्ठान कार्य पूर्णतया स्थापित हो चुके हैं अतः हम हवि में साझा कर लगे लेंगे तात्पर्य भगवद गीता थर्ड चैप्टर 10 वर्स में भगवद गीता में भी यज्ञ की महत्ता का उल्लेख हुआ है भगवान पुष्टि करते हैं कि सृष्टि के प्रारंभ में ब्राह्मण ने मानवों को यज्ञ संबंधी अनुष्ठान विधि के सहित उत्पन्न किया और उन्हें यह आशीर्वाद दिया इन यज्ञ कर्मों को करते रहो धीरे धीरे तुम्हें आत्म साक्षात्कार का उचित पाद प्राप्त होगा और तुम भौतिक सुख भी भोग सकोगे ब्रह्म द्वारा उत्पन्न समस्त जीवात्माएं बद्ध जीव है जो भौतिक प्रकृति को वश में
करना चाहते हैं। यज्ञ अनुष्ठानों का उद्देश्य क्रमशः जीवात्माओं में आत्मसाक्षात्कार को पुनरुज्जीवित करना है। वही इस ब्रह्मांड में जीवन का शुभारंभ है, किंतु यज्ञिक अनुष्ठानों का उद्देश्य भगवान को प्रसन्न रखना है। जब तक मनुष्य भगवान को प्रसन्न नहीं कर लेता, अथवा कृष्ण भवनामृत नहीं हो जाता, तब तक वह नहीं भौतिक सुख में सुख से अथवा नहीं आत्मा बोध से सुखी रह सकता है। ओके, स्लोली स्लोली, धीरे धीरे। ॐ अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानञ्जनशलाकय चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपकदा मह्यं ददाति स्वपदञ्चिकं। वन्देऽहं श्रीगुरो श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरुन् वैष्णवंश्च श्रीरूपं सग्रजातं सहगणारुगुणात्मितं तं सजीवम् साद्वैतं सवधूतं परिजनं सहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादं सहगणललिता श्रीविशाखान्वितंश्च। हे कृष्णकरुणासिन्धो दीनबन्धो जगत्पते गोपेश गोपिकाकन्ता राधाकान्त नमोऽस्तु ते। ताप्तकञ्चन गौरङ्गे राधे वृन्दवनेश्वरि वृषभानुसुते देवि प्रणमामि हरिप्रिये। वञ्चाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्यैव च पतितानां पवनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। नमो महावदन्याय कृष्णप्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्णचैतन्यनाम्ने गौरद्विषये नमः। श्रीकृष्णा चैतन्य प्रभु नित्यानन्द श्री अद्वैता गदाधरा श्रीवासादि गौरभक्तवृन्द। हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। नमो विष्णुपदाय कृष्णप्रस्थाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्त स्वामी निति नामिने। नमस्ते सरस्वतीदेवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पश्चात्य देशतारिणे। हरे कृष्णा, हमने कुछ लोग पढ़े संपूर्ण किस अस्तित्व में आए इसके बारे में। वे तमगुण से उभरे जब ब्राह्मण ने सोचा कि उन्होंने एक अच्छा काम किया है और आरंभ करने का फैसला किया। चाणक्य पंडित ने कहा कि व्यक्ति को कभी भी साधने से भौतिक आध्यात्मिक साधन से अपनी साधन से संतुष्ट नहीं होने चाहिए, बल्कि उसे उन भौतिक स्थितियों से संतुष्ट होने चाहिए जो उसने ईश्वर की कृपा से प्राप्त की है, तो वह माया से मुक्त हो जाएगा। इसे कहते हैं साध जीवन। लेकिन जैसे कि हम सोचते हैं कि हमने पहले ही कुछ कर लिया है, माया पहले से ही
हमारे दरवाजे पर है, दरवाजे द डोर स्टैंग वेटिंग, माया प्रवेश के लिए तैयार है। हमने कल इस बारे में बात की थी, जब नाग और सर प्रकट हुए तो कोई भी प्रसन्न नहीं हुआ, लेकिन जब मानव रूप में अवतारित हुए, प्रकाशित हुए, तब देवता प्रसन्न हुए। मनुष्य वह कर सकते हैं तो देवता नहीं कर सकते। देवताओं को भगवान विष्णु से कुछ भौतिक सिद्धियां, धर्म अर्थ का मोक्ष प्राप्त हुए, लेकिन देवता हमेशा राक्षसों से लड़ते रहते हैं और समझते हैं कि अर्थ और काम क्या है, लेकिन असुरों को धर्म और मोक्ष का कोई ज्ञान नहीं है। धर्म और मोक्ष का ज्ञान नहीं है। दुष्टात्माएं केवल व्यक्तिगत लाभ और कामुक सुखों की परवाह करती है। हम कह सकते हैं कि राक्षस मानव धर्म का पालन भी नहीं करते, असुरों धर्म पालन का नहीं करते, वे सर्प के समान है। असुरों सर्प के समान है सर्प, लेकिन एक को धर्म करना है, यही मानव जीवन की सार्थकता है। धर्म को पूरा करके वह चरण लक्षण अर्थ काम और मोक्ष के धर्म को प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि व्यक्ति कृष्ण का भक्त बन सकते हैं। भक्त कौन है, डिवोटी कौन है, एक भक्त को तथाकथित धर्म और मोक्ष की आवश्यकता नहीं है, लेकिन हम लोगों को इसकी जरूरत है। वे धर्म कर रहे हैं, लेकिन वे कौन से धर्म कर रहे हैं? वे उस धर्म को पूरा करते हैं जिसके द्वारा वे उच्च लोक प्रणाली में आरोहण कर सकते हैं। इस प्रकार का धर्म करके देवताओं ने अपना स्थान प्राप्त किया। लोग उच्च ग्रह मंडलों में क्यों जाना चाहते हैं? क्योंकि वे अधिक से अधिक आनंद लेना चाहते हैं भौतिक संसार में। ऐसे और भी लोग ही जो मुक्ति मोक्ष की अभिप्सा करते हैं, वे भौतिक दुनिया में नहीं आना चाहते हैं और अब यहाँ कष्ट उठाना चाहते हैं। लेकिन एक भक्त को इन सब की ज़रूरत नहीं है। एक भक्त के लिए यह आवश्यक नहीं है। वह जहाँ भी होगा वह बस भगवान कृष्ण की सेवा करेगा। भक्त के लिए मुक्ति की भी आवश्यकता नहीं है। भक्त अपना सुख नहीं चाहता। एक भक्त के लिए मुक्ति महत्वहीन है, इसलिए भक्त यह नहीं सोचते कि उन्हें मुक्ति की आवश्यकता है। उनका एकमात्र कर्तव्य अपने दिल में भाव के साथ सर्वोच्च भगवान की सेवा करना है। भाव में सेवा करने की प्रवृत्ति को रोकना असंभव है। हमने गंगा नदी देखी कि हिमालय में, गंगटोक गंगा नहीं है, गंगटोक में गंगा नहीं है, लेकिन हिमालय में गंगा है। गंगा अपने जल को समुद्र में डुबाने के लिए बहुत तेजी से समुद्र में ले जाती है, और वह यह नहीं देखती कि तराई कहाँ है और पहाड़ियाँ कहाँ है। यह बहुत तेज बहती है। सो पर्वत और सम लो गंगा नेवसी, गंगा को सागर तक पहुँचे और उसमें विलीन होने की अपनी खोज में कोई भी रोक नहीं पा रहा है। और इसी तरह एक भक्त की भक्ति को कोई नहीं रोक सकता। भक्ति कभी भी किसी स्थान पर स्थिर नहीं होगी। भक्ति अपना क्रम हर समय चलती रहेगी। भक्ति क्या करती है? भक्ति सर्वोच्च भगवान को प्रसन्न करने के प्रयास करती है। अंततः भक्ति भगवान कृष्ण के चरण कमलों की शरण लेती है। भक्ति भगवान परम भगवान की प्रसन्नता के लिए। नीताय पादा कमला कोटि चंद्र सुशीतला, जे छाया
जगता जुराय भगवान की चरण कमलों में कर दो चंद्रमाओं समान शीतलत है। एक भक्त हमेशा भगवान की सेवा में व्यस्त रखते हैं, इसलिए एक भक्त के पास कोई अन्य व्यवसाय नहीं है, भक्ति का एक ही धंध है। मैं भगवान की सेवा करूंगी, वही एक धंध है। भक्त भगवान की सेवा करते हैं और वह प्रेम से सेवा है, प्रेम से जो एक वस्तु पर केंद्रित है। धारो स्त्री पुत्र कन्या पिता माता केवल आओ, केवल प्यार करो। भक्त को केवल कृष्ण से प्रेम है, अपने घर या परिवार के सदस्यों पालतू जानवरों और पक्षियों से नहीं। और जब भक्त भगवान कृष्ण के प्रति प्रेम दिखाते हैं तो वे प्रसन्नता से भर जाते हैं, वे जानते हैं कि केवल कृष्ण की ही सेवा करनी चाहिए। ऐसे भक्त के माध्यम से भगवान से जुड़े होते हैं, भगवान सर्वोच्च है। हालांकि उनकी एक से नज़र में भक्त उनसे ऊंचे है। मेरे भक्त की पूजा मेरी पूजा से श्रेष्ठ है भगवान, मत भक्त पूजनीय। जब कोई भक्त धर्म की बात करते हैं तो वह दूसरा धर्म होते हैं, यह तथा कि धर्म नहीं है। जब सामान्य लोग धर्म करते हैं तो इसका मतलब है कि वे अपनी खुशी के पीछे भाग रहे हैं, लेकिन जब भक्त धर्म करते हैं तो वे इसे कृष्ण की प्रसन्नता के लिए करते हैं। जब सामान्य लोग धर्म का पालन करते हैं तो यह भक्तों द्वारा धर्म का पालन करने के तरीके से मौलिक रूप से भिन्न होते हैं। जब भक्त ऐसे करते हैं तो यह लौकिक धर्म नहीं है, भागवत धर्म है या भागवत धर्म है। इस धर्म में संसारिक ग्रह या उच्चतर ग्रह का कोई सवाल नहीं है या नहीं। यह धर्म केवल एक निश्चित स्थान या एक निश्चित व्यक्ति तक के लिए नहीं है। अमेरिके भारतीय रूसी यूरोपी सभी इस धर्म का पालन कर सकते हैं, यह धर्म सबके लिए है। इस धर्म का कोई बूढ़ा छोटा बालक भी कर सकते हैं। क्रिश्चियंस धर्म सो मच, यह धर्म सर्वकालिक और सर्वदेश का सर्वजनीन है। हम इस धर्म को किसी भी देश किसी भी स्थान किसी भी समय में पा सकते हैं और यह सभी के लिए है। और यह शरीर का धर्म नहीं है और यह मन का धर्म नहीं है। भगवान का प्रसन्न करना आत्म धर्म है, जिसे नित्य धर्म जैव धर्म और सनातन धर्म भी कहा जाता है। यहाँ चार पुरुषार्थों का उल्लेख नहीं है क्योंकि यह सब कैतव धर्म है, नित्य धर्म कथा ढोंगी छल है। धर्म प्रोजित कैतवोत्र परमो निर्मत्सरानं सतम, दिस इज सेकंड श्लोक श्रीमद् भागवतम। जो लोग कैतव धर्म मिथ्य धर्म का पालन करते ही वह हमेशा अपने मन और शरीर के लिए सुख के तलाश में रहते हैं, इसलिए वे भक्ति मुक्ति और सिद्धियों के लिए प्रयास करते हैं। लेकिन भक्त ऐसे नहीं चाहता, नहीं चाहता। कैतव धर्म झूठा क्यों है? यह धर्म थोड़ा सुख देगा, थोड़ा सुख देगा, वेरी स्मॉल लिटिल हैप्पीनेस, यस, और फिर असीमित पीड़ा का पालन करेंगे। और इसलिए यह एक घोटाला है। वास्तविक धर्म वह धर्म ही जिसके कारण मनुष्य को किसी भी प्रकार का कष्ट कोई दुर्भाग्य प्राप्त नहीं होते है, या अकैतव धर्म। अकैतव धर्म भगवतम में शुरू से ही कैतव धर्म को खारिज कर दिया गया है। हमने तथाकथित धर्म को पूर्ण किया ताकि एक बच्चा पड़ा हो, और बच्चा पड़ा होकर बहुत शरारती क्रोधी हो जाए। एक बच्चे इतनी चिंता लाता है, यह सुख क्या है, यह धर्म क्या है? यह धर्म पहले तो थोड़ा सुख देते हैं फिर इतना दुख देते हैं। भगवत धर्म ऐसा नहीं है। कुछ कहते हैं नेति, कोई कहते हैं सॉरी नेति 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 माया माया माया, वे हर वस्तु को अस्वीकार करते हैं। वे इससे क्यों कहते हैं? क्योंकि वे आनंद नहीं लेना चाहते हैं भौतिक संसार में, और वे क्या चाहते हैं? वे भगवान बनना चाहते हैं, भगवान बनना चाहते हैं,
लेकिन यह असंभव है, अंततः तुम वृक्ष के पर्वत बन जाओगे। यस्टरडे वन पर्सन सेड टू मी, आई वॉज इन बुद्धिज्म, आई वॉज इन क्रिश्चियनिज्म, आई वॉज इन जैनिज्म, आई वॉज इन मुस्लिम, सो ओ रिलीजन आई एम नॉट हैप्पी। वाई? भगवान बनना चाहते हैं। Therefore I said, take Bhagavad Gita, you will know, you're not Bhagavan, you're servant of Bhagavan, they will be happy. Yeah, जहाँ से भारत जा रहे और केवल ऊपर थोड़ा अमृत तुम पी लोगे, क्योंकि अमृत ऊपर है, लेकिन जब तुम विष को पी लोगे तुम तो तुम समाप्त हो जाओगे। If pot of nectar, pot of विष but little bit अमृत, थोड़ा अमृत ऊपर में, यू टेक इन अमृत देन विष दाए। भगवत धर्म परमहंस धर्म ही अर्थात यह धर्म परमहंस का है। परमहंस का धर्म सर्वोच्च व्यक्ति के लिए प्रेम दिखाना है। इट इज ओनली नेक्टर, ओनली अमृत, केवल अमृत। तपत्राय, तपत्राय आप जानते हैं, अति भौतिक आध्यात्मिक अति दैविक है, नो? यस। इस धर्म के द्वारा तीनों प्रकार के ताप फिर कभी नहीं आएंगे, और जो लोग इस धर्म का पालन करते हैं उन्हें भुक्ति मुक्ति सिद्धियों में कोई दिलचस्पी नहीं है। फिर लोभ, लोभा और मोहा, लोभ और भ्रम से ऊपर है। वे हमेशा सोचते हैं मैं परमेश्वर की सेवकी से प्राप्त कर सकता हूँ। वे पहले से ही कुछ सेवा करके संतुष्ट नहीं है, वे और सेवा चाहते हैं। सभी मुझे दोष दें और मेरी आलोचना करें, लेकिन मैं कृष्ण के चरण कमलों में जाऊंगा। गोपियों की यही इच्छा थी, गोपियों की इच्छा, इसलिए वे सभी अपने घरों को छोड़कर रात में कृष्ण के पास गए, केवल कृष्ण को अपना प्रेम प्रीति दिखाने के लिए। अपनी भक्ति के माध्यम से वे भगवान पर अधिकार प्राप्त कर सकते हैं। क्या क्या चाहते हैं महाप्रभु? जहा भगवत पद वैष्णवेरास्ताने एकांत आश्रय करो चैतन्य चराने। जाओ और वैष्णवों की संगति में भगवतम पढ़ो, भगवतम सुनो, भगवतम को सुनो। एक भक्त के साथ संवाद करते हुए आपको सब कुछ सर्वशक्तिमान को अर्पित करने और उनकी सेवा करने की आवश्यकता है। यदि हम किसी बात की संगति करेंगे तो हम भगवान की संगति करेंगे और हम बात की सेवा भी कर सकते हैं। भगवान ने भगवद गीता में कहा है, किसी भी प्रकार के धर्म को छोड़ दो, आपको बस उनके चरणों में समर्पण करने की जरूरत है। सर्वाधर्मान परित्यजा ममेकम शरणम व्रज हम तम सर्व पापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुचः। और दूसरी जगह और दूसरे श्लोक में भगवान कहते हैं, श्रेयान स्वधर्म विगुना पराधर्मा सनुष्ठिता सधर्म निधनम श्रेया पराधर्मो भयावह पराधर्मो भयावह। वेरी इंपॉर्टेंट, किसी और के धर्म को स्वीकार करना अच्छा नहीं है। सो दूसरे धर्म को स्वीकार अच्छा नहीं है, स्वधर्म का त्याग मत करो। सो लेकिन वही भगवान कहते हैं, आपने सभी धर्मों को छोड़ दो, ऐसे विरोधाभास क्यों? विरोधाभास, यस, कॉन्ट्रडिक्शन इज देयर। कोई व्यक्ति अपने मन और अपने गुणों की सहायता से भगवान को कैसे जान सकते हैं? लेकिन जब भगवान किसी व्यक्ति पर दया करते हैं तो वे भगवान को जान पाएंगे। उदार लीला किसने दिखाया? यह चैतन्य महाप्रभु है जो स्वयं कृष्ण है। कृष्ण कथा के माध्यम से अपने बारे में ज्ञान फैलाने आया था। अगर हम उसके बारे में बात करें तो हमें इस सवाल का जवाब मिल जाएगा। संन्यास लेने के बाद महाप्रभु ने कुछ समय का काशी में चंद्रशेखर के घर बिताया, और उस समय साकर मलिक महाप्रभु के पास आए और उनसे प्रश्न पूछने लगे। क्या मैं सनातन गोस्वामी से पूछा, साकर मलिक रूप में सनातन गोस्वामी से पूछा,
मैं तीन प्रकार के तापों के संपर्क में क्यों हूँ? क्या मी के ने आमाय जनिता पात्र हा नही जनि के मोने तो सो यदि मैं यह नहीं जानता तो मैं अपने लाभ के लिए कैसे कार्य करूँगा? सो मैं कौन हूँ? त्रिविध दुख मुझे हमेशा कष्ट क्यों देते हैं? अगर मैं यह नहीं जानता तो मुझे कैसे फायदा हो सकते हैं? महाप्रभु ने क्या उत्तर दिया? जीवेरा स्वरूप होयो कृष्णेर नित्या दास कृष्णेर तस्ता शक्ति वेदा भेद प्रकाश सूर्यांश किरण जय छे अग्नि जल चय स्वाभाविक कृष्ण रोतीन प्रकार शक्ति होया। माया संसार दुख या संसार सुख दे सकती है, लेकिन वह भी संसार दुख के जीव स्वरूप हो कृष्ण रनित्य दास महाप्रभु का उत्तर है। जीव का स्वरूप ऐसा है कि वह कृष्ण की शाश्वत दासी है। सो वेरी इंपॉर्टेंट, भेद प्रकाश यह क्या है? उत्कृष्ट और एक की समय में महान नहीं, इसका अर्थ यह है गुणात्मक रूप से जीव कृष्ण के समान है, लेकिन मात्रात्मक रूप से यह समान नहीं है। जीव कृष्ण के बारे में भूल गया और जब जीव कृष्ण से अपना मुंह फेर लेता है तो माया जीव के सामने प्रकट होती है और माया कहती है जाओ मैं तुम्हें सुख दूंगी, लेकिन सुख के बदले में माया दुख देगी। आप मंदिर में क्यों रह चाहते हैं? आप बाद में गृहस्थ कैसे बन सकते हैं? आपके ब्रह्मचारी बनाया जाएगा, इसलिए मंदिर में न रहे। यहाँ आए आपके पास एक अच्छी पत्नी और बच्चे होंगे। एक मां अपने वयस्क बेटे को इसको मंदिर में प्रसाद लेने से रोकती है, क्यों? क्योंकि मान चाहती कि उसका बेटा सिर्फ उसके खाना खाए और बेटे इस खाने को प्याज और लहसुन के साथ खाता है, इसे मायक कहा जाता है। एक बात गुरुदेव के पास गया और बोला मैं इस मातृजी से विवाह करना चाहता हूँ। गुरुदेव ने इस बात से कुछ नहीं कहा। कुछ समय बाद उन्होंने इस माता जी से विवाह कर लिया। हर दिन वे आपस में लड़ते और जागते थे क्योंकि माता जी नहीं चाहती थी कि यह प्रभु मंदिर जाए। उसने गुरुदेव से शिकायत की, आपकी इच्छा के अनुसार मैंने इस माता जी से विवाह किया और वह मेरा सहयोग नहीं कर रही है, क्या मैंने आपको अपनी इच्छा के अनुसार शादी करने के लिए कहा था? पत्नी कहती है मेरे पास आओ मैं तुम्हें सारे सुख दूंगी, तुम वहाँ मंदिर में क्यों तड़पते हो? तुम्हारे पास एक अच्छी कार एक घर होगा। इस प्रकार चैतन्य महाप्रभु ने सनातन गोस्वामी के प्रश्न का उत्तर दिया। जीव स्वरूप हो कृष्ण रनिचे दास, उन्होंने यह नहीं कहा आप शाह के दरबार में मंत्री है, चीफ मिनिस्टर विद्वान पंडित है, उसने कुछ कहा नहीं। चैतन्य महाप्रभु ने इन शब्दों के साथ अपना उत्तर प्रारंभ किया। चैतन्य महाप्रभु सभी चेतनाओं की चेतना है, उन्होंने चेतना के बाहरी आवरण के को नहीं देखा, उन्होंने सनातन गोस्वामी की आत्मा को देखा और उन्होंने उनकी आत्मा भेंट की। भगवद गीता में भगवान ने यह अद्भुत बात कही है आत्मा को जलाया नहीं जा सकता, दुख तुकदों में काट नहीं जा सकता। नयम छिंदांति शस्त्रानि नयम दहति पावकः न चैनम क्लेदयन्त्यपो न शोषयाति मारुतः।
और ये आत्म शरीर में है तो नाशवान है। शरीर और मान माया से उत्पन्न होते हैं लेकिन आत्म पर प्रकृति है, हालांकि यह अपारा प्रकृति में है, अर्थात शरीर में, शरीर अपारा या जल है, लेकिन क्योंकि जीव मोहग्रस्त है वह नहीं समझ पा रहे कि शश्वत किया है और शश्वत किया नहीं है। यदि जीव अनित्य को सनातन मान लेते हैं तो यह जीव का ही दोष है, किसी और का नहीं। चैतन्य महाप्रभु हमें चेतना प्रदान करते हैं और जब हम अनादि को शाश्वत मानने की धारणा को त्याग देते हैं तब हम भजन पर ध्यान केंद्रित कर सकते हैं। क्योंकि हमें चैतन्य महाप्रभु की कृपा प्राप्त नहीं हुए है, हम केवल किसी अनित्य वस्तु के लिए भजन करते हैं। सभी प्रकार के अज्ञान, भ्रम, सभी समस्याएं तभी दूर होंगी जब हम इस श्लोक सर्वधर्मान परित्यज को समझेंगे। भगवद्गीता क्या कहती है? परम चैतन्य सर्वोच्च चेतना वाला प्राणी है और जीव इस जीव का एक छोटा से हिस्सा है। जीव एक छोटा चेतन प्राणी है और परम चैतन्य भगवान है। छोटे चेतन प्राणियों को परम चेतन की सेवा करनी चाहिए, तब उनके बीच एक शाश्वत संबंध होगा। दास अब प्रभु की सेवा कर रहे हैं, यह संबंध ज्ञान है। हम परम चैतन्य को भूल गए हैं, हम अपनी आत्मा को भूल गए हैं और हम सोचते हैं कि यह शरीर और मन ही मैं हूँ, इसलिए मैं सभी प्रकार को दुर्भाग्य के अधीन हूँ, मैं शर्म जाति से हूँ, मैं ब्राह्मण हूँ और मैं गुरु जाति से हूँ, मैं वैश्य हूँ और मैं क्षेत्रीय जाति से हूँ, मैं क्षत्रिय हूँ, यही हमारी पहचान है। मैं ब्राह्मण हूँ, मैं क्षत्रिय हूँ, मैं वंश हूँ, मैं शूद्र हूँ, मैं एक निम्न वर्ग के व्यक्ति हूँ, मैं एक म्लेच्छ हूँ, मैं एक पुरुष हूँ और मैं एक महिला हूँ और मैं एक जवान आदमी हूँ, या मैं एक बूढ़ा आदमी हूँ। मैं यह सब क्यों कर रहा हूँ? क्योंकि मुझे लगता है कि शरीर में ही हूँ, शरीर में ही हूँ, भूत शरीर में प्रवेश कर गया, इसलिए मनुष्य कहते हैं मैं फल न हूँ, भूत प्रेत शरीर में प्रवेश कर गए, मैं भारतीय हूँ, मैं रूसी हूँ। केवल भूत इसी तरह कहते हैं। इस प्रकार हम अनेक प्रकार के धर्मों की रचना करते हैं, हालांकि हम वास्तव में यह नहीं समझते हैं कि वास्तविक धर्म क्या है। भगवद्गीता में भगवान ने हमें सब कुछ बता दिया है। उन्होंने कहा कि आत्मा शाश्वत और अपरिवर्तनशील है, शरीर शाश्वत नहीं है और परिवर्तन के अधीन है। मैं भी अनित्य है और परिवर्तन के अधीन है। मूर्ख लोग सच तो है कि मृत्यु के बाद सब कुछ समाप्त हो जाता है। यहाँ कहते हैं सर्वधर्मान परित्यजा। सर्वधर्मान क्या अर्थ है? इसका मतलब यह है कि अगर कोई व्यक्ति सोचता है कि वह शरीर और मान है और उसके कई अलग अलग धर्म है इस भौतिक संसार में, कि वह एक वैश्य या शूद्र, एक ब्रह्मचारी, गृहस्थ, सन्यासी है, तो यह एक महान कई अलग अलग धर्मों को इंगित करते हैं। चौदह दुनिया 16 प्लेनेट्स। यहाँ सिक्किम में भी सबका अपना अपना धर्म है। ईसाइयों को अपना धर्म है, मुसलमानों का अपना धर्म है, बौद्धों का अपना धर्म है। धर्म वह है जो सदा वस्तु के साथ रहे, वस्तु के साथ यही उसका धर्म है, वस्तु धर्म के बिना मौजूद नहीं हो सकता। भगवान भगवद्गीता में कहते हैं मान मना भव मद भक्तो, और हमें सभी प्रकार के गैर शाश्वत धर्म, अनित्य धर्म को छोड़ना होगा। हमें शरीर और मान के रूप में स्वयं की धारणा को त्याग देना चाहिए। हमें यह सब छोड़ने के विचार कैसे आया? गुरु का संग करने से, गुरु के सुनने से, तभी हम परमात्मा का भजन कर पाएंगे, भगवान का भजन कर पाएंगे। जीव मोहग्रस्त हो गया है और इसलिए वह भगवान के कहे को स्वीकार करने में असमर्थ है। जीव सोचते हैं अगर मैं यह सब छोड़ दूं तो मैं पाप करूंगा और यह मेरी ओर से पाप होगा,
इसलिए भगवान कहते हैं डरो मत और मैं अपने पापों के सब परिणामों को नाश कर दूंगा। सर्वाधर्मान परित्यजा ममेकम शरणम व्रज। नित्य धर्म का अर्थ है क्या है? भगवान की सेवा करो। लेकिन मैं अपने पिता को मैं मांग को कैसे छोड़ सकता हूँ? यह अपराध है, अपराध। अगर मैं अपने माता और पिता की आवाज़ करता हूँ और इसको मैं आता हूँ ब्रह्मचारी बन जाता हूँ, तो हर कोई कहेगा कि मैंने अपराध किया, मैंने अपराध। इसलिए मैं एक पापपूर्ण जीवन व्यतीत करूँगा और उन लोगों के साथ संगति करूँगा जिनकी चेतना काम है। लेकिन कोई यह नहीं सोचते कि नित्य धर्म का त्याग करना अपराध है। इस प्रकार माया प्रकट होती है, माया के कारण कोई सोचते है मैं अपना अनित्य धर्म कैसे छोड़ सकते हूँ, मैं पाप करूँगा। इसलिए भगवान कहते हैं तुम्हारे पापों का जो भी परिणाम होगा मैं उन्हें नाश कर दूंगा। डरो मत। मैं माँ सुचा मैं बहुत कुछ छोड़ दिया है, मैं पीड़ित हूँ। भगवान कहते हैं शोक मत करो। कौन शोक करता है? शोक करना शूद्र का धर्म है। लेकिन एक ब्राह्मण जो वैदिक शास्त्रों को अच्छी तरह से जानते है वह शोक नहीं। शूद्र कौन है? उन्हें कोई ज्ञान नहीं है, उनके पास भगवान ज्ञान नहीं है, ब्रह्म का ज्ञान नहीं है। जो ब्राह्मण यह सोचते हैं कि यह शरीर ही आत्मा है, वे भी शूद्र है। भगवद गीता में भगवान ने यह कहा है, लेकिन चैतन्य महाप्रभु निर्मानंद राय से कहा यह सब बाहरी है। ए हो बाह्या, कुछ और बताओ। आत्मवृत्ति भक्ति है, आत्म की गतिविधि, और किसी संकेत या विज्ञापन की जरूरत नहीं है। इसके बारे में यूट्यूब पर सभी को सूचित करने है कि आवश्यकता नहीं है। यदि कोई व्यक्ति आत्मचेतना प्राप्त करता है तो वह स्वाभाविक रूप से भक्त बन जाएगा। यदि पिता पुत्र से अलग हो जाता है, यो पिता अपने पुत्र को लात मार देता है, तो यह समझना आसान है कि यह पुत्र अच्छा नहीं है। सेवा सहज होनी चाहिए, सेवा करो। कहना क्यों आवश्यक है? यदि कोई व्यक्ति आत्माभिमानी है तो वह स्वाभाविक रूप से सेवा करेगा। कभी कभी मंदिर में एक घोषणा चस्प कर दी जाती है, ऐसे व्यक्ति आज सेवा करेगा, ऐसी घोषणा क्यों पोस्ट करें? मुझे इस बात से हर समय आश्चर्य होता है। और इसलिए सभी जानते हैं कि कौन क्या सेवा करते हैं। आत्म के रूप में हम सेवा करेंगे और हमें सेवा करो कहने की कोई आवश्यकता नहीं है। नो नीड टू से यू डू दिस सेवा बिकॉज दिस इज चेतना। अगर किसी को सेवा करने के लिए मजबूर होने पड़ते हैं तो इसका मतलब है कि वह अपने स्वरूप और भगवान के स्वरूप को भूल जाता है। वी सेइंग दिस यू शुड डू दिस सेवा बिकॉज यू फॉरगेट योर स्वरूप, यू नॉट सेवक एक्चुअली। It is not seva. Seva should be spontaneous. That's इसलिए कोई उसे याद दिलाता है तुम आत्मा हो, तुम्हें अपनी सेवा करनी चाहिए। ऐसे व्यक्ति अपने अस्तित्व को ही भूल चुका होते हैं। अब वह सभी प्रकार के अस्थायी वस्तुओं को स्वामी बन गए हैं, अनित्य वस्तु, और इसलिए वह सभी प्रकार के अनित्य वस्तु करते हैं, वह अनित्य वस्तु नहीं करते हैं। अंतत भगवान को यही कहना पड़ता है मेरी सेवा करो। जीवा अभी नहीं समझती। भगवान कहते हैं मान मानो भव मत भक्तो, लेकिन जीव अभी भी नहीं समझते है। और चैतन्य महाप्रभु कहते हैं यह बाहरी है, एहो बाह्या, कुछ और कहो। ये सभी विषय ब्रह्मांड से संबंधित है, इस ब्रह्मांड से संबंधित है। ब्रह्मांड से परे विराज नदी है, और व्रज से परे ब्रह्मलोक है, और ब्रह्मलोक से परे वैकुंठ है। वैकुंठ के ऊपर क्या है? गोलोक। गोलोक में क्या हो रहा है? महाप्रभु रमानंद राय के माध्यम से इस बारे में बात करना चाहते थे। केवल प्रेम है। गोलोक में प्रेम है, जगह है, प्रेम हर जगह है। महाप्रभु के आने से पहले इस प्रेम के बारे में कोई नहीं जानते था।
Prema Nijagupta Vita. Prema Nijagupta Vita. Nijagupta Dhan. Unka Gupta Dhan. Kajan. Mahaprabhu aaye aur prem ke madhyam se Bhagavan Krishna ke saath samband. Samband kaise sthapit karein. Is bare mein sabhi ko sandesh laye. Hamein chetana ke uchitam star. Chetana tak utna hai. Ya premium hai. Ya premium kaise prapt karein. Kaise? Kaise prapt karein? Prema. Kaise prapt karein? Viraha. Virahi ki sahayata se aap prapt kar sakte hai. Govinda virahe name. Prem ka uchitam star kya hai? Ya sarvoch prem hai. Jo is tarah se sochte hai, wa prem ke uchitam star par hota hai. To Mahaprabhu ne kaha, ek eho bahya. Ya sab bahari chijin hai, gahri me jao. जब हम धर्म की बात करते हैं तो हमें चेतना के उच्चतम स्तर प्रेम के स्तर पर आना होता है और हमें कृष्ण की सेवा करनी होती है. ऐसा भक्ति सरस्वती ठाकुर ने कहा था. या उच्चतम स्तर है धर्म का उच्चतम स्तर और लोग कर सकते हैं, केवल लोग कर सकते हैं. थैंक यू वेरी मच. बहुत धन्यवाद. जय ग्रंथराज श्रीमद् भागवतम की जय. श्री प्रभुपाद की जय. अनंत कुट वैष्णव वृंद की जय. निताय गौर प्रेमानंद. Everything clear? Yes. Understood? Yes. जो क्या वो जो बोला था हमें comment है सी comment no question. क्या बोला कि जो धर्म हम जो सदर्म निदर्म से पर धर्म भयावह वो संस्था क्या कर दी? भला धर्म. सब सदर्म निदर्म से पर धर्म भयावह तो ये भगवद गीता में कृष्ण ने बोला कि दिस इज क्वेश्चन नॉट क्वेश्चन यस बट यू वांट क्लैरिफाई इट. यू वांट क्लैरिफाई इट. या दैट मींस क्वेश्चन व्हाई कृष्ण सेड नॉट दैट मींस टू मीनिंग्स इज देयर. One meaning is there, Ishvasyam Idam Sarvam. Krishna is saying that everyone is getting his own bhag, his own dharma, his own dharma he is do here in this material body. Whatever he Krishna give, we should be santusht, we should be satisfied. That means no need to develop desire to get another dharma. And that's one thing. Another thing is, your eternal dharma is your dharma, your Swarupa dharma. When Krishna is saying, that means your dharma, Swadharma, means Swarupa dharma. Krishna Ranitya Das. But other dharma, Dusra dharma, means be enjoyer. Dusra dharma means Krishna's dharma, Bhagavanka dharma. That means Krishna is saying, don't try to get my dharma, Bhagavan ka dharma to enjoy, yaro dharma to save, do seva. That is different. The nature of Bhagavan to enjoy, our nature is to give enjoyment to Krishna. In this material world, someone is enjoying, he wants to be Bhagavan. We're looking at him, he wants also, I want also to be, like Vishwamitra Muni wants to be Brahman. Vishwamitra, he was Maharaj, king, but he wants to be Brahman. 60,000 years doing tapasya. Then Krodha didn't left him. Menaka, and immediately Krodha. So much lusty desires, then Shakuntala took birth. 60,000 years tapasya broken because Kshatriya wanted to become Brahmana. But if one wants to become Vaishnav, then he can become more higher than Brahman. Vaishnav, that means our Swarupa Dharma. That is good. But in material world, people competing, everyone wants to get others' Dharma. That is not good. Actually, we should be satisfied with what Krishna gave to us. And our Swarupa Dharma is to give Seva to Krishna. That is all.
That is two meaning here. The Svarupa Dharma and also Svadharma. Here we doing this material world, we're doing some seva. In according to our level, in Varnashrama Dharma we have some position. We're doing some seva. But if you become Vaishnav, you're not considered from this position. Not considered from Varnashrama stage. You consider from Svarupa Dharma stage. Ordinary people consider from, this shloka is speaking about ordinary people and about devotees. Ordinary people, they should follow the dharma according to Varnashrama. And they should not go like Shudra wants to become Kshatri, what will be? We see now so many wars, so many intoxication, liquor, government is supporting so many things everywhere. Because it is Shudras becoming politicians. They're not proper leaders. Everywhere, in all world. But that is called, Krishna said, you should not get. But what about bhaktas? About bhaktas said this differently. Your dharma is seva. You should not think that you enjoy. Your dharma is seva. If you think that your dharma is something different, then that is your mistake. Understood? Clarified? Okay, thank you.